हेलो एवरीवन, वेलकम टू पूजा स्वीट होम एसेंस। आज मैं आपके साथ एक होममेड कफ सिरप शेयर कर रही हूँ और ये रेसिपी कैसे बनाती हूँ वो मैं आपको अभी दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पे 150 ग्राम खजूर ली है। इसके मैं जो बीज है वो निकाल लूँगी, इसको डीसीड कर लूँगी। इसको मैं एक बार गर्म पानी से धो के फिर से गर्म पानी में ही डिप करके रख दूँगी, बॉइलिंग वाटर में। कम से कम आधे घंटे के लिए गर्म पानी में डिप करके रख देना है। एक बड़े नींबू को रस निकाल के रख लिया है। 1 टीस्पून यहाँ पे काली मिर्च ली है और 2 से ढाई इंच का अदरक का टुकड़ा। भीगी हुई खजूर को पानी के साथ ही मिक्सर के जार में डालूंगी। उसमें काली मिर्च जो है वो डालूंगी और अदरक डालूंगी। नींबू अभी हमें नहीं डालना है इसमें, और इसको मैं पीस लूँगी। अभी मैंने इसको पीस लिया है, पर ये काफ़ी थिक है, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा डाइल्यूट करूँगी और इसमें थोड़ा पानी डाल के एक और बार मिक्सी में चला लूँगी। अब मैं एक स्ट्रेनर की मदद से इसको पूरी तरह से छान लूँगी। इसको अच्छे तरीके से इस तरह से छान के रख लूँगी। जो सारा मिक्सचर है उसको मैं धीरे धीरे करके ऐसे स्ट्रेन कर लूँगी और जो थिक पार्ट है वो अलग से मैं लगती जाऊँगी। लिक्विड हमें स्ट्रेन करके मिला है, लेंगे उसमें ये लिक्विड को ऐड करेंगे और जो हमारे पास जो नींबू का रस था वो भी इसमें ऐड करेंगे और हमें इसको कुछ देर के लिए इसी तरह से गैस ऑन करके पकाना है। उबाल आएगा तो हमें गैस को बिल्कुल धीमी आंच पे कर देना है और धीमी आंच पे करके इसको चम्मच की मदद से धीरे धीरे से इस तरह से हिलाते रहना है। हमें इसको 2 से 3 मिनट इसी तरह से पकाना है। 2 से 3 मिनट पकाने के बाद अब मैं इसमें 1 टीस्पून मुलेठी पाउडर, लिकोराइज पाउडर वो डालूंगी और इसको भी हमें स्लो आंच पे 2 से 3 मिनट पकाना है और हमें चम्मच की मदद से इसको लगातार ऐसे मिक्स करते रहना है स्लो आंच पे। अभी ये हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए, तो जब ये इस कंसिस्टेंसी में आ जाए तो हम गैस को बंद कर देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तो मैं इसमें 2 टीस्पून हनी के ऐड करूँगी और उसको अच्छी तरह से आपस में मिला लूँगी और ये मेरा कफ सिरप रेडी हो गया है। और इसको मैं एक स्टेरिलाइज जार में भर के रख लूँगी। और ये जो सिरप है ये कोई भी ले सकता है, छोटे बच्चे से लेके बूढ़े तक। इसको लेने का तरीका है कि दिन में आपको 2 से 3 बार गर्म पानी के साथ लें। इसको लेने के 1 से 2 दिन में आपको फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाएगा